अभी आप मेरे पास कब से आ रहे हो? मुझे हो गए 10-12 दिन। 10-12 दिन। पहले क्या कंडीशन थी आपकी? मेरा पूरा हाथ बिल्कुल भी नहीं चलता, बिल्कुल भी नहीं चलता। नीचे भी लटकाती थी तब भी पेन होता था। आपके पास आने के बाद मेरा हाथ बिल्कुल ठीक हो गया। और दीपिका मैडम ने भी मेरी एक्सरसाइज खूब अच्छी तरह कराई। आपने तो बिल्कुल ऐसे बिल्कुल हाथ मेरा खोल दिया। ठीक है। मैं चाहती हूँ कि आपके पास मैं कईयों को भेजूँगी, जिसको देखूँगी आपके पास भेजूँगी। चलो बिल्कुल, बहुत बहुत जी थैंक यू।